Bismillahirrahmanirrahim. Dear viewers, today our topic is nature of science. So, firstly, I will discuss with you the definition of science. Science is a way of thinking much more than it is a body of knowledge. इट्स मीन इसका मतलब ये है कि साइंस सोचने का एक अमल है, उसकी बजाय ये एक नॉलेज है। मतलब इसमें बहुत सारा नॉलेज एक बॉडी की शेप में होता है। तो इसको आसान अल्फाज में लुईस पास्चर ने डिस्क्राइब किया। सो science is a process that seeks to understand the nature and social world through the collection and analysis of evidence. साइंस एक ऐसा अमल है जिसके थ्रू हम नेचर और सोशल वर्ल्ड को समझने में आसानी हमें मुहैया करता है। इसमें चार फैक्ट्स पाए जाते हैं। फोर फैक्टर्स आर डिस्क्राइब देयर। फर्स्टली वी विल डिस्कस विद यू फैक्ट। सिंपल ऑब्जर्वेशन वी मेक अबाउट द वर्ल्ड मीन्स के जब हम किसी चीज़ के बारे में ऑब्जर्वेशन करते हैं तो वी मेक उसके लिए पहले हम दुनिया के सामने कुछ एक्सप्लेन करना पड़ता है। सेकंड वी विल डिस्कस विद यू द हाइपोथेसिस टेस्टेबल एक्सपेरिमेंट एक्सप्लेनेशन ऑफ ऑब्जर्वेशन। इसमें हम पहले एक्सपेरिमेंट करते हैं, फिर कुछ ऑब्जर्वेशन करते हैं एक्सप्लेनेशन के थ्रू। ओके, so next we will discuss with you about the theory of law. What is theory? Theory is a broad explanation that have been tested and confirmed through observation and experimentation. थ्योरी में भी हम कुछ मुशाहिदात करते हैं, कुछ ऑब्जर्वेशन एक्सपेरिमेंट करते हैं जिससे हमें टेस्ट का नतीजा मिलता है। नेक्स्ट वी विल डिस्कस विद यू अबाउट साइंटिफिक मेथड। Scientific method is the sequence of steps that scientists follow when attempting to answer a question or explain an observation. So nature of science क्या है? साइंसी ख़वानगी का एक अहम जुज़ है जो तलबा की साइंस के तसव्वुरात की समझ को बढ़ाता है और इन्हें साइंसी बुनियादों पर ज़ाती और समाजी मसाइल के बारे में बाखबर फ़ैसले करने के काबिल बनाता है। So in this table we will discuss with you about ask a question. Firstly we will ask a question and second we will discuss with you do background research. इसके लिए पीछे जाके कुछ रिसर्च करनी पड़ती है साइंटिफिक मेथड को समझने के लिए। नेक्स्ट कंस्ट्रक्ट हाइपोथेसिस, देन टेस्ट विद एन एक्सपेरिमेंट, देन कुछ एक्सपेरिमेंट करने पड़ते हैं। यहाँ तक आपके साथ मैंने साइंटिफिक मेथड डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है जी डिस्कवरी ऑफ द फर्स्ट वैक्सीन, स्मॉल पॉक्स वाज डिस्कवरी ऑफ द फर्स्ट वैक्सीन। स्टूडेंट्स एडवर्ड जेनर जो थे उन्होंने 1796 में मगरिब में इस वैक्सीनोलॉजी का दरियाफ्त किया और इनको इसका बानी समझा जाता है। उसने एक 13 साला लड़के को वैक्सीनिया वायरस का पॉक्स का टीका लगाया और चीचक के खिलाफ क़ुव्वत मुदाफ़ियत का मुज़ाहरा किया। इस तरह 1798 में चीचक की पहली वैक्सीन तैयार की गई। An observation is the act of viewing. Now we will discuss with you about observation. Observation is the act of viewing or noting a detail, fact or occurrence. ऑब्जर्वेशन ऐसे मुजाहरे का नाम है जिसमें हम चीज़ों को देखते हैं, उनको डिटेल से डिस्क्राइब करते हैं, इसके बाद हक़ाइक़ का जायज़ा लेते हैं और वो रुनमा हो जाती हैं। नेक्स्ट स्टूडेंट्स वी विल डिस्कस विद यू अबाउट द हाइपोथेसिस। Hypothesis is a testable explanation or prediction based on the observation and the scientist's prior knowledge. हाइपोथेसिस का मीन्स है जी मफरूज़ा। ये ख्याल या तजवीज़ है जिसे कुदरती दुनिया के बारे में मुशाहिदात या तजर्बात से जाना जा सकता है। साइंसी समझे जाने के लिए मफरूज़े साइंसी तशख़ीस के ताबे हैं और इनका गलत होना ज़रूरी है, जिसका मतलब ये है कि इसको इस तरह बयान किया गया है कि इनको साबित किया जा सके।
Next, our topic is experiment. Experiment test the hypothesis under controlled conditions with defined variables. एक्सपेरिमेंट्स क्या चीज़ें हैं जी, जिनमें हम हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हैं। कुछ उसमें कंट्रोल सिचुएशंस होती हैं विद डिफाइंड वेरिएबल्स। सो देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ वेरिएबल्स। फर्स्टली इंडिपेंडेंट वेरिएबल, न्यू फैक्टर दैट इज़ टू बी इंट्रोड्यूस एंड टेस्टेड। इंडिपेंडेंट वेरिएबल वो होते हैं जिनको, जो नए फैक्टर होते हैं इनको हम इंट्रोड्यूस मुतारफ़ कराते हैं, उनको टेस्ट किया जा सकता है। सेकेंडली नंबर टू है जी डिपेंडेंट वेरिएबल, ऐसे वेरिएबल द मेजर रिजल्ट दैट इज़ इन्फ्लुएंस्ड बाय द इंडिपेंडेंट वेरिएबल। मतलब कि इसका मतलब ये है कि जो डिपेंडेंट वेरिएबल होता है उनका जो रिज़ल्ट होता है वो इंडिपेंडेंट वेरिएबल के ताबे होता है, मतलब उसके मतलब अंडर होता है कि उसके रिज़ल्ट के मुताबिक उसका रिज़ल्ट आता है। और लास्ट नंबर पे है कंट्रोल वेरिएबल्स। कंट्रोल वेरिएबल्स केप्ट कांस्टेंट सो दे डू नॉट इन्फ्लुएंस द इंडिपेंडेंट वेरिएबल। ये जो कंट्रोल होते हैं ये कांस्टेंट होते हैं, ये इन्फ्लुएंस नहीं करते डिपेंडेंट वेरिएबल पे, ये डिपेंड नहीं करते। ओके, सो नेक्स्ट स्टूडेंट we will discuss about the peer review. Peer review involves publishing the results for other scientists to review and check for error, bias, or uncontrolled variables. So now we will define with you हम मरतबा जायज़ एक या एक से ज़्यादा लोगों हम मरतबा जायज़ा एक या एक से ज़्यादा लोगों के काम का जायज़ा है जो काम के प्रोड्यूसर जैसी काबिलियत रखते हैं। ये किसी पेशे के अहल मेंबरान के ज़रिए खुद ज़ाब्ता की एक शक्ल के तौर पर काम करता है। इसे पीयर व्यू बोला जाता है। मार्जिन ऑफ एरर। Next, we will discuss with you margin of error. Margin of error is an estimate of how different a result is from the actual value. इसका मतलब ये है गलतियों का मार्जिन शुमारियात में बेतरतीब नमूने लेने के सर्वे से मसूल होने वाले नताइज में गलती की डिग्री है। अदाद शुमार में गलती का ज़्यादा मार्जिन किसी सर्वे या पोल के नताइज पर इन्हसार करने के कम अमकान की निशानदेही करता है, यानी इसे मार्जिन ऑफ एरर बोला जाता है। सो नेक्स्ट वी विल डिस्कस विद यू बियाज। बियाज इज़ द प्रेफरेंस फॉर एन एक्सपेरिमेंट टू टर्न आउट इन अ सर्टन वे। बियाज तासुब के ख्याल या चीज़ के हक़ में या इसके ख़िलाफ़ एक गैर मुतनासिब वज़न है, आमतौर पर इस तरीके से जो बंद ज़हन मुतअस्सिबाना या गैर मुनसिफाना हो। तासुबात पैदाइशी या सीखे जा सकते हैं। इट्स ओके। Blind experiment. Blind experiment reduce bias by ensuring the test subjects do not know whether they in the experimental or control group. जो स्टूडेंट्स ब्लाइंड एक्सपेरिमेंट्स होते हैं एक अंधा या नाबीना तजर्बा कहलाता है। वो मालूमात जो तजर्बे के शुरा पर असर अंदाज हो सकती हैं तजर्बा मुकम्मल होने तक रोक दी जाती हैं। ओके, एंड डबल blind experiments. Sorry for coughing. It's a double blind experiments prevent both scientists and subjects from knowing which is the experimental group. जो डबल ब्लाइंड एक्सपेरिमेंट्स होते हैं क्लिनिकल ट्रायल की एक किस्म है जिसमें या तो शुरा और ना ही महक़क़ जानते हैं कि क्लिनिकल ट्रायल ख़त्म होने तक शुरा कौन सा इलाज या मुदाखलत हासिल कर रहे हैं। सो नेक्स्ट है जी pseudoscience. Pseudoscience is called false science, appears or claims to be scientific but does not follow scientific practices. इसमें जो अपेयरेंस और क्लेम्स होते हैं वो साइंटिफिक तो होते हैं बट इनको साइंटिफिक प्रैक्टिसेस में फॉलो नहीं किया जाता। सो नेक्स्ट इसकी कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं pseudoscience की सॉरी। सो क्लेम इज़ नॉट रिपीटेबल और रिप्रोड्यूसेबल। इसमें उसने बोला है जी जो क्लेम होता है ना वो रिपीट किया जा सकता है अगेन और ना ही इसके बारे में
रिप्रोड्यूसिबल हो सकता है। नेक्स्ट, इसके हिस्टोरिकल सीडो साइंस के बारे में बताया गया है। स्पॉन्टेनियस जनरेशन प्रपोज दैट life can arise from non-living matter based on observation, such as beetles will appear in piles of animal dung, maggots will grow out of rotting meat, mice will generate from jars containing dirty garments and husks of wheat, fleas will arise from dust. Okay, so pseudo science के बारे में मैं डिस्कस करना आपसे ज़्यादा ज़रूरी समझूंगा। सो प्रोसीडर साइंस एक ऐसा अमल है बेसाख्ता नस्ल फ़र्ज़ी अमल जिसके ज़रिए जानदार गैर जानदार मादे से नशोनुमा पाते हैं। नीज़ कदीम नज़रिया जिसने इस अमल को असल की वजाहत के लिए इस्तेमाल किया। ओके, सो नेक्स्ट, एस्ट्रोलॉजी। Next, we will discuss with you the astrology. Astrology is the belief that moments and position of the stars and planets influence the natural world. एस्ट्रोलॉजी का लफ्ज़ी मतलब है जी इल्म नजूम। इल्म नजूम मुख्तलिफ़ रस्मी मजहबी और आसमानी तरीक़ों में से कोई भी है जो आसमानी अशिया की हरकत सकनात का मुताला करके इंसानी मामलात और ज़मीनी वाक़यात के बारे में मालूमात जानने का दावा करता है। इसके जो एस्ट्रोलॉजी होता है ये एक आसमानी इल्म है और इसके इसके थ्रू हम अपने रूहानी मामलात माशरती